आज हमने बनाई है कार्डबोर्ड की मदद से ये ट्रक, मारुति सुजुकी की ट्रक। देखिए ये इसका आगे वाला बना। हम इसको तो चलिए शुरू करते हैं। पूरी असेंबल करेंगे। ये इस तरह यहाँ पे लगेगा, ये वैक्यूम की मदद से आपको इधर वैक्यूम लगा देंगे। इस तरह यहाँ पे वैक्यूम लगा देंगे। फाइनली हमारी कार्डबोर्ड है, हमारी मारुति सुजुकी की ट्रक तैयार हो गई है और इसके हम पहिए नेक्स्ट वीडियो में डालेंगे पार्ट 2 में। पार्ट 2 देखने के लिए सब्सक्राइब करें।